हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल स्टार टीवी प्रेजेंट पर। एलडीसी एग्ज़ाम की तैयारी कैसे करें। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं एलडीसी एग्ज़ाम के बारे में, जो कि राजस्थान हाई कोर्ट द्वारा 30 अक्टूबर 2017 से 2 नवंबर 2017 तक जयपुर में लिए जाएंगे। दोस्तों आइए बात करते हैं स्पीड टेस्ट की। स्पीड टेस्ट में दोस्तों राजस्थान हाई कोर्ट द्वारा 8000 डिप्रेशन पर होवर मांगे गए हैं। 8000 डिप्रेशन पर होवर का मतलब होता है दोस्तों 133 कीज पर मिनट। 133 कीज आपको दबानी होगी 1 मिनट के अंदर। दोस्तों एक वर्ड्स में 4 से 5 कीज होती है, 4 से 5 कीज मानी गई है। तो दोस्तों 133 कीज पर मिनट का मतलब होता है 27 वर्ड्स पर मिनट। दोस्तों आपकी स्पीड 27 WPM होनी चाहिए। राजस्थान हाई कोर्ट में एलडीसी टाइपिंग टेस्ट में 50% मार्क्स लाना अनिवार्य माना गया है। इसलिए दोस्तों मैं आपको सुझाव दूंगा, आपकी टाइपिंग स्पीड 35 से 40 वर्ड्स पर मिनट होनी चाहिए। दोस्तों अगर आपकी स्पीड 35 से 40 वर्ड्स पर मिनट है तो ही आप इसके लिए एलिजिबल होंगे, तभी आप 27 वर्ड्स पर मिनट की स्पीड से काम कर पाएंगे। जी हाँ दोस्तों, अपनी स्पीड इतनी रखें ताकि आप ये टेस्ट आसानी से दे सकें। दोस्तों आइए बात करते हैं एफिशिएंसी टेस्ट की। एफिशिएंसी टेस्ट के अंदर दोस्तों आपको कुछ बिंदु बता रहा हूँ जो आपको बहुत ही ध्यान रखने योग्य हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु हैं दोस्तों, ये वर्ड्स और एक्सेल में आपके काम आएंगे। दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर सबसे पहला बिंदु है फ़ॉन्ट स्टाइल। फ़ॉन्ट की स्टाइल चेंज करना। सेकंड फ़ॉन्ट साइज, फ़ॉन्ट का साइज चेंज करना। 12 है, 14 है, 16 करना, 20 करना। दोस्तों आपको बोला जाएगा इसका साइज़ बढ़ाइए तो इसका साइज़ बढ़ाना है। तीसरा है दोस्तों टेक्स्ट बोल्ड, टेक्स्ट को गहरा डार्क करना, बोल्ड करना। उसके बाद इटैलिक टेक्स्ट को तिरछा करना। दोस्तों उसके बाद आता है अंडरलाइन टेक्स्ट। किसी भी टेक्स्ट को आपको अंडरलाइन करने के लिए बोला जाएगा तो आपको उसको अंडरलाइन करना है। सब सुपर स्क्रिप्ट। दोस्तों ये 2 पॉइंट्स हैं, सब स्क्रिप्ट और सुपर स्क्रिप्ट। सब स्क्रिप्ट का मतलब होता है दोस्तों किसी भी फ़ॉन्ट के नीचे, किसी भी टेक्स्ट के नीचे टेक्स्ट लगाना, और सुपर स्क्रिप्ट किसी भी टेक्स्ट के ऊपर टेक्स्ट लगाना। जैसे हम घात लगाते हैं गणित में, तो उसी प्रकार दोस्तों ये स्क्रिप्ट होता है। इसके बाद आता है दोस्तों हाईलाइट टेक्स्ट। किसी भी टेक्स्ट को हाईलाइट करना, उसका कलर चेंज होके हाईलाइट हो जाता है दोस्तों, उसके नीचे कलर लग जाता है। इसके बाद आता है दोस्तों कलर टेक्स्ट का कलर चेंज करना, पूरे टेक्स्ट का ही कलर चेंज होता है दोस्तों इसमें। इसके बाद आता है दोस्तों बुलेट्स। दोस्तों बुलेट्स का अवश्य ध्यान रखें, बुलेट्स तो आएगा ही आएगा दोस्तों एफिशिएंसी टेस्ट में। दोस्तों जैसे भी हम 3 तरह की लाइन लिखते हैं उसमें बुलेट्स लगते हैं, जैसे एरोज लगते हैं, ओम लगता है, पॉइंट्स लगते हैं। तो दोस्तों बुलेट्स का ध्यान रखें आप। इसके बाद दोस्तों आता है शेडिंग। शेडिंग का मतलब होता है दोस्तों फ़ॉन्ट का बैकग्राउंड कलर। दोस्तों इसका भी ध्यान रखें। इसके बाद आता है दोस्तों लाइन स्पेसिंग। लाइन स्पेसिंग किन्हीं भी 2-3 पैराग्राफ में जो भी लाइन होती है उनके बीच में जितनी जगह है उनको कम ज़्यादा करना। इसके बारे में आपको एफिशिएंसी टेस्ट में कहा जाएगा, तो आपको लाइन स्पेसिंग करनी होगी। दोस्तों ये माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में आपको सारे पॉइंट्स मिल जाएंगे। इसके बाद दोस्तों आता है लास्ट स्ट्राइक थ्रो। स्ट्राइक थ्रो का मतलब होता है दोस्तों किसी भी वर्ड को बीच में से काटना, उसके ऊपर लाइन करना, स्ट्राइक थ्रो। दोस्तों ये सारे 12 पॉइंट्स हैं, इनको तो आप सीख ही लें। इसके अलावा भी जो भी पॉइंट्स है वो भी आप सीख कर जाएँ, पर दोस्तों इन 12 पॉइंट्स के ऊपर आप पूरा ध्यान रखें। दोस्तों बात करते हैं इसके बाद एफिशिएंसी टेस्ट में ही दोस्तों आपको टेबल इंक्लूड करने के लिए बोला जाएगा। दोस्तों आपको वर्ड और एक्सेल किसी के भी अंदर टेबल इंक्लूड करने के लिए बोला जाएगा, आपको टेबल इंक्लूड करनी होगी। उसके अंदर आपको लेटर्स डालने होंगे, किसी भी लेटर्स को किसी भी तरीके से चेंज किया जा सकता है, हिंदी में या इंग्लिश में। दोस्तों आपको एक पैराग्राफ भी दिया जाएगा, उस पैराग्राफ को दोस्तों आपको सेट करना होगा, वो मिक्सिंग पैराग्राफ होगा। जैसे आपके दोस्तों नोटिस होते हैं, टेंडर होते हैं, जो भी आपके एलडीसी एग्जाम में जो आपको सिखाया गया है, जो भी आपसे क्वेश्चन मांगे गए हैं, उसी क्वेश्चन के आधार पर जैसे आपको नोटिस दे दिया है, वो नोटिस पूरा मिक्स होगा। तो दोस्तों आपको उसका हेडिंग जमाना है, डेट जमानी है, पूरा पैराग्राफ जमाना है। इसी को बोलते हैं दोस्तों सेट पैराग्राफ। उसके बाद दोस्तों आपको टेबल के अंदर जो भी मैथ्स दी जाएगी उसमें आपको फॉर्मूलाज लगाने हैं, जोड़ गुणा के, मल्टीपल के। इसके बाद दोस्तों आपको उसमें करेक्शन के लिए बोला जाएगा, किसी भी वर्ड्स की स्पेलिंग गलत है या किसी भी वर्ड्स कोई गलत वर्ड गलत जगह पर लिखा हुआ है, जैसे नोटिस टेंडर में डेट कहीं और लिखी हुई है, हेडिंग कहीं और लिखा हुआ है, तो दोस्तों आपको उनको सही करना होगा। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं जो कन्फ्यूजन आ रही है आजकल सभी स्टूडेंट्स के बीच में, वो है हिंदी इंग्लिश टाइपिंग की। दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, जिनको हिंदी टाइपिंग आती है वो इंग्लिश को भूल जाएँ, वो पूरा फोकस अपना हिंदी पर रखें। अगर हिंदी पर फोकस रखेंगे तो उनके ये बहुत काम आने वाला है। और दोस्तों जो इंग्लिश टाइपिंग के चक्कर में है वो भूल जाएं कि उनका नंबर आने वाला है। अगर वो इंग्लिश टाइपिंग को ध्यान रखते हैं तो मैं उनको सुझाव दूंगा कि आप इंग्लिश टाइपिंग को भूल जाएं, हिंदी टाइपिंग को ध्यान रखें, हिंदी टाइपिंग सीखें। कोशिश करें कि हिंदी आप जल्दी से जल्दी एक महीना है दोस्तों, हिंदी टाइपिंग आसानी से आप सीख सकते हैं।
कंप्यूटर टेस्ट शुरू होते ही दोस्तों आपके सामने ऑप्शन आएगा चूज योर लैंग्वेज, हिंदी या ड्यूअल लैंग्वेज। दोस्तों अगर आप हिंदी आती है तो हिंदी चूज़ करेंगे ही, और दोस्तों जिनको नहीं आती है वो ड्यूअल लैंग्वेज चूज़ करेंगे। ड्यूअल लैंग्वेज चूज़ करने के बाद भी आपके पास आपसे हिंदी टाइपिंग करने के लिए बोला जाएगा, क्योंकि एफिशिएंसी टेस्ट जो है वो आपका हिंदी में ही होने वाला है। इसलिए दोस्तों आप हिंदी भी सीख कर जाएँ, हिंदी सीख कर ही जाएँ। हिंदी में आपसे अगर आपको हिंदी नहीं आती है तो आप कोई सा इंग्लिश वाली टाइपिंग भी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इंग्लिश वाली टाइपिंग के पहले आपसे हिंदी टाइपिंग करवाई जाएगी ताकि आपको इसके लिए योग्य माना जाएगा। इसलिए दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ कि आप हिंदी टाइपिंग सीख लें, यही आपके काम आने वाली है। इंग्लिश टाइपिंग के चक्कर में ना रहें और अपना कन्फ्यूजन दूर कर लें। और दोस्तों एफिशिएंसी टेस्ट में जो प्रश्न पत्र मिलेगा उसमें वही बिंदु दिए जाएंगे जो मैंने आपको बताए हैं। इसलिए दोस्तों पूरी वीडियो को आप ध्यान से देखें और हमारी नेक्स्ट वीडियोस भी देखते रहें, जिसमें आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए बेस्ट सॉफ्टवेयर बताए जाएंगे कि उनको किस प्रकार आप चला सकते हैं, किस प्रकार आप हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग सीख सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों। हमारा चैनल सब्सक्राइब करने के लिए नहीं किया है तो दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब करें स्टार 80% धन्यवाद।